हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ। साइकिल है होंडा साइन का। पिछला टायर में प्रॉब्लम है। ये ट्यूब वाला टायर है। चलिए इसको ट्यूबलेस टायर बना के दिखाते हैं। 14 नंबर से पहले नीचे वाला नट खोलेंगे, फिर 19 नंबर डायर से मेन नट खोलेंगे। अब एक्सल को निकालेंगे। एक्सल बाहर निकल चुका है। अब टायर को हम बाहर निकालेंगे। चलिए टायर को बाहर निकालते हैं। अब टायर लीवर से टायर को खोलेंगे। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे टायर को। अब इसमें से ट्यूब निकालेंगे। टायर को बाहर निकालेंगे, टायर लीवर से फंसा के। एक ट्यूबलेस बल्ब है। चलिए इसको सेट करते हैं। बस लगा के हल्का सा प्लास से इसको खींच लेंगे। ट्यूबलेस बल्ब लग गया है। ये सीएट कंपनी का न्यू टायर है, माइलेज है। और टायर का साइज है 80-100-18। ट्यूबलेस टायर है। इसको फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। चलिए टायर लीवर से टायर को बैठाएंगे। बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। धीरे धीरे करके बैठाएंगे। आसानी से बैठ जाता है। बैठ गया टायर। टायर फिट हो गया है। ये भी इसमें हवा डालते हैं। इसमें 35 पॉइंट हम प्रेशर डालें। चलिए टायर को फिट आराम को पहले लगाएंगे। अब आसानी से एक्सल को लगा के अंदर की तरफ करेंगे एक्सल को। अब जो नीचे वाला तार नट खोले थे 14 नंबर, उसको कसेंगे। पहले फंसा लेंगे 14 नंबर नट को। ये चैन एडजस्टिंग है, इसको फंसा लेंगे अच्छे से। 19 नंबर नट को कसेंगे, फंसा लेंगे 19 नंबर नट को। अब 14 नंबर नीचे से पहले तार नट टाइट करेंगे। नीचे वाला नट टाइट हो गया है। ऊपर वाला 19 नंबर टाइट करेंगे। बिल्कुल आसानी है ट्यूबलेस टायर फिट करना। मेन नट भी टाइट हो गया। अब बताइए मैं वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।